मनुष्य को निरंतर सत्य का अनुसरण करना चाहिए, लेकिन अक्सर वह झूठ की ओर आकर्षित हो जाता है। यही हमारे जीवन की सबसे बड़ी विडंबना है। बुद्ध ने कहा है, सत्य का मार्ग कठिन है, लेकिन यही एकमात्र मार्ग है जो हमें सच्ची शांति और मुक्ति की ओर ले जाता है। फिर भी लोग अक्सर उस झूठ का चयन करते हैं जो उन्हें आसान और सुखद लगता है। क्या आप भी सत्य का अनुसरण कर रहे हैं या आप झूठ के पीछे भाग रहे हैं? सत्य की राह पर चलने के लिए हिम्मत चाहिए, लेकिन यही राह आपको सच्चे आनंद की ओर ले जाएगी। सत्य को अपनाएं, झूठ को त्यागें, और अगर आप सत्य की इस यात्रा में मेरे साथ हैं तो सब्सक्राइब करें।